मूवीज़ में यूज़ होने वाले साउंड इफ़ेक्ट कैसे बनाए जाते हैं ये देखकर आप चौंक जाओगे। नंबर 1, पीछे जो पटाखे फूट रहे हैं इनकी आवाज़ कार से बलूनों को फोड़ के ली जाती है। और नंबर 2, मूवीज़ में जैसे घोड़ों के दौड़ने की आवाज़ आती है वो कुछ इस तरह ली जाती है पत्थरों को आपस में बजा के। और नंबर 3, मूवीज़ में जब कोई कीचड़ में चलता है तो उसकी आवाज़ कुछ इस तरह ली जाती हैगी।